इधर इधर इधर। जहाँ जहाँ तक इंसानी आँख जाए वहाँ वहाँ तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो हम पहुंच चुके हैं इस टाइम पे पक्की कनाल का एरिया है ये, और ये डेजर्ट में हम जा रहे हैं इस टाइम, आप लोग देख सकते हैं। और साइड में हमारे एक कनाल है, नहर है। जहाँ जहाँ तक इंसानी आँख जाए वहाँ वहाँ तक पानी नज़र आ रहा है। ये नहर बहुत बड़ी नहर थी। कश्ती वाला सीन अच्छा है। दरिया क्या है भाई, लोगों को क्या पता क्या है। घुमाएगा कश्ती में? घुमाए नहीं। हम झील में नहीं बैठते थे कश्ती। बोट में डिनर करेंगे। तो मैं और मेरा दोस्त बात कर रहे थे कि यहाँ पर कश्तियाँ भी चल रही हैं, इसमें लोग एक साइड से दूसरी साइड पे आने जाने के लिए कश्ती का इस्तेमाल करते थे। दोस्त कह रहा था चलो बैठते हैं, तो मैंने उसको कहा नहीं यार, कश्ती डूब ना जाए, कश्ती डुबाला डुबा नहीं दे कश्ती को। मैंने तो उसको कहा हम झील में नहीं बैठते तो यहाँ कैसे बैठे। तो हम अभी रवाना है अपने सफ़र की तरफ, रवां दवां। बहुत ही खूबसूरत मनाजिर जो आज से पहले मैंने तो कभी नहीं देखे थे, आपने शायद देखे हो। नहर तो बिल्कुल फर्स्ट एक्सपीरियंस था, इतनी बड़ी नहर थी। ये सिंध, बलूचिस्तान और शायद पंजाब, 3
सुबह में जा रही थी, मेरा दोस्त बता रहा था, मुझे तो इसके बारे में इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो नेक्स्ट के लिए वेट करें, हम आपको एक और भी खूबसूरत सी जगह पे लेके जाएंगे। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।